लिए उसके स्वागत के लिए खड़ी होती है। तभी वो बोलती है, उफ कितनी गर्मी हो रही है, अरे यार कोई एसी चला दो नहीं तो मैं बेहोश हो जाऊंगी। ये कहते ही निहारिका ने सर से घूंघट हटा दिया। ये देखकर पड़ोसन बोली, अरे ये क्या लता बहन, तुम्हारी बहू तो बड़ी बेशरम निकली, जो आते ही अपने सर का घूंघट निकाल कर बैठ गई। इसने तो अपनी मुंह दिखाई यहीं कर दी। अपनी बहू की करनी पर पर्दा डालते हुए लता लड़खड़ाते हुए बोली, हाँ तो क्या हुआ, वो सच ही तो कह रही है कितनी गर्मी है यहाँ, बेचारी बहू का क्या हाल हो रहा होगा। तू भी न सरला, बस राई का पहाड़ बनाना जानती है, चल अब जा यहाँ से। आपने सुना नहीं चुगलखोर आंटी, क्या कहा, आप जाइए यहाँ से। सरला वहाँ से गुस्सा होकर चली जाती है। छोड़ो बहू उसकी बातों को, अब तुम ये कलश गिराकर अंदर आओ। निहारिका उस कलश को इतनी जोर से लात मारती है कि वो कलश सीधा जाकर उसके ससुर के माथे पर लगता है। हे राम, मार डाला रे, मार डाला। सॉरी ससुर जी, वो गलती से लग गया। अच्छा चलो कोई नहीं, अब जाओ, जाकर तुम आराम करो, थक गई होगी, फिर कल सुबह तुम्हारी पहली रसोई की रस्म भी है ना। उस वक्त तो वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। फिर अगले दिन सुबह निहारिका कट स्लीव वाली वेस्टर्न ड्रेस पहनकर बाहर आती है। गुड मॉर्निंग माँ जी, कॉफी है? नहीं बहू, मैं कॉफी नहीं पीती, चाय ही बना दे मेरे लिए। मैं आपको बनाने के लिए कह रही हूँ। है लेकिन मैं क्यों बनाऊंगी, वो तो तुम बनाओगी ना, तुम इस घर की बहू हो। लेकिन मुझे तो कुछ बनाना आता ही नहीं। है नहीं आता? हे भगवान, ये तो मेरे साथ धोखा हो गया। 36 गुण वाली बहू मांगी थी, इसमें तो एक भी गुण नहीं है। तो जब तुझे चाय बनाना ही नहीं आता तो फिर खाना बनाना तो आता ही नहीं होगा। पहली रसोई में क्या बनाएगी फिर, घंटा? हाँ माँ जी, मुझे बनाना आता है, सेल्फी खींचते वक्त बनाते हैं ना वो। सत्यानाश, इन आजकल की लड़कियों को ना तो चाय बनाना आता है और ना खाना बनाना, फिर आता ही क्या है पाउड बनाकर और जीभ निकालकर सेल्फी खींचना। बस उस पंडित को तो मैं छोड़ूंगी नहीं। 36 गुणों वाली बहू बताकर निकम्मी बहू पकड़ा गया। खैर अब किया भी क्या जा सकता है। अब लता अपनी बहू को चाय बनाना सिखाती है। चल अब चीनी पत्ती डाल। कितनी डालूं माँ जी? हे राम, एक बरनी ही उड़ेल दे, पानी उबल गया है। ठीक है माँ जी। निहारिका सच में पूरी बरनी ही उसमें उड़ेल देती है। हे राम जी, ये बिन